तो हाँ जी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। मैंने ऑर्डर किया था अपने सब्सक्राइबर के लिए Vivo S1 Pro, जो कि आज सक्सेसफुली हमारे पास डिलीवर हो चुका है। बाकी देखते हैं यार इस वीडियो में क्या इसका प्राइस रहने वाला है, क्या इसकी कंडीशन रहने वाली है, कौन से ग्रेड में मैंने इसको मंगवाया था। अगर आप भी चाहते हैं ऐसे ही चीपेस्ट प्राइस में आईफोन, एंड्रॉइड या लैपटॉप ऑर्डर करना, तो स्क्रीन पे दिए गए व्हाट्सएप पे हमें मैसेज करो। तो वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, और अपने भाई के लिए इतना तो बनता है यार। चलो यार करते हैं जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग, देखते हैं इसके अंदर क्या रहने वाला है और क्या नहीं। चलो गाइस।